हेलो फ्रेंड, मैं हूँ आपका दोस्त डॉक्टर जाहिद अली। आज हमारे साथ में जो पेशेंट है वो हिंगोली से आए हैं, जिसका 2-3 सेशन होने के बाद ट्रीटमेंट हुआ है। आज हम उनका रिव्यू लेंगे कि प्रॉब्लम क्या था, उनको क्या तकलीफ थी। क्या नाम है सर आपका? मेरा नाम मोहम्मद अली है। हाँ। बाबू भाई गुप्तेदार के नाम से पहचानते हैं। मैं हिंगोली का रहने वाला हूँ। अच्छा। यहाँ हमारे संजय है जो तो हैदराबाद का है। हाँ। उनके जरिए मालूम हुआ कि आपके क्लिनिक में ये जोड़ों का इसका उसका घुटनों की तकलीफ का अच्छा इलाज होता बोल के आपके पास में हमारे संजय सलीम साहब उन्होंने लिख रहा है। माशाल्लाह 2-3 मरतबा आपके पास आया मैं, आने में ही जो मरतबा है तो अल्हम्दुलिल्लाह करम से बहुत अच्छा लग रहा और सुकून लग रहा थोड़ा घुटनों में भी, उसमें भी पीठ में भी, कमर में भी जो तकलीफ थी माशाल्लाह वो भी किसी हद तक अच्छी है। अच्छा काम है डॉक्टर साहब का। जो कहूँगा कि बिल्कुल घुटनों का जो दर्द है अल्हम्दुलिल्लाह 50% से ज़्यादा आराम है इंशाल्लाह। और जो भी बोलिए डॉक्टर उसके हिसाब से करते हैं। तो पहले आपको चलने में तकलीफ होती थी? हाँ, पहले चलने में तकलीफ होती थी, घुटन तकलीफ होती थी। एक्सीडेंट हुआ था मेरा। हाँ। लेफ्ट साइड में, राइट साइड में फ्रैक्चर हुई थी मेरे पिटिंग, उसकी वजह से 2-3 साल पहले थोड़ा कम ज़्यादा होने में, चलने फिरने में दोनों घुटन तकलीफ चालू हुई। उसके बाद भी यहाँ बताया हमें, बताने के बाद भी जो कहीं भी इसका कोई मुकम्मल इलाज नहीं हुआ। फिर हमारे समझ के जरिए मालूम हुआ सलीम भाई साहब के इंजीनियरिंग की वजह से, सूफी साहब हमारे जो है तो समझी होगी, उनके जरिए से हमारे क्या नाम मज़हब भाई के जरिए से मालूम हुआ। मज़हब भाई का भी आपके पास इलाज हुआ, मुझे मालूम हुआ। अच्छा। तो आपको कमर में तकलीफ होती थी पहले? हाँ, कमर में भी तकलीफ थी। अल्हम्दुलिल्लाह कमर की तकलीफ तो बहुत हद तक ठीक हो गई। अच्छा। तो अभी आप समझो अच्छे से चल सकते होंगे? फिलहाल तो चल रही है। हाँ। अल्लाह करम ठीक है। अच्छा। इंशाल्लाह बाकी का ट्रीटमेंट हो तो इंशाल्लाह पूरा करेंगे उसमें। ठीक है, ओके, शुक्रिया।